टीमू भाई अब तक नहीं सीखे उड़ना? हंसो मत गोलू, मैं प्रैक्टिस कर रहा हूँ। एक दिन मैं इतना ऊंचा उछलूंगा कि। अरे रानो, तुम यहाँ? सब ठीक तो है? टीमू, कुछ भी ठीक नहीं है। जादुई अमरूद के पेड़ पर खतरा है। बताओ क्या हुआ, पूरी बात बताओ रानो। काला जादूगर दुर्गो उस पेड़ को काटना चाहता है। उस पेड़ के अमरूदों की जादुई ताकत चुराकर वो सारे जंगल का राजा बनना चाहता है। मुझे 5 दोस्त चाहिए, तुम, गोलू और 3 और। रानो, मेरे ये लंबे कान बेकार नहीं है, मैं दूर दूर तक सुन सकता हूँ। दुर्गो कहाँ है, कब आ रहा है, सब पता चल जाएगा। मैं आपके साथ हूँ, लेकिन 5वां दोस्त कौन होगा? उसकी तलाश अभी बाकी है। चलो नदी की तरफ। तीनों दोस्त नदी के किनारे पहुँचे। वहाँ मेंढक मोती पानी में बैठा मछलियों को गाना सुना रहा था। उसकी आवाज इतनी भयानक थी कि मछलियाँ एक एक करके भागती जा रही थीं। टर टर टर, मेरा गाना सुनो सब, तर तर। अरे बाप रे, ये गा रहा है या रो रहा है? चुप, वो सुन लेगा। मोती भाई, कितना मधुर गाना है, लेकिन अभी एक जरूरी बात करनी थी। अरे रानो दीदी, आओ। लेकिन हाँ, मेरे गाने की तारीफ पहले हुई, इसलिए बात करूँगा। बोलो क्या हुआ? मोती, जादुई अमरूद का पेड़ खतरे में है। क्या? वो पेड़? रानो दीदी, जब मैं छोटा था और बहुत बीमार था, उसी पेड़ के अमरूद के पत्तों के रस ने मुझे बचाया था। मैं उस पेड़ का कर्जदार हूँ। बोलो मुझे क्या करना है? तुम पानी में तैर सकते हो, जमीन पर चल सकते हो। अगर दुर्गो नदी की राह से आए तो तुम रोको। मेरे रहते नदी पार नहीं होगी किसी दुष्ट से। मैं साथ हूँ। अब चारों दोस्त जंगल के अंदर बड़े तालाब के पास पहुँचे, जहाँ हाथी हीरो पानी पी रहा था। हीरो था तो बड़ा और ताकतवर, लेकिन उसका दिल बच्चे जैसा था। वो हमेशा दूसरों की मदद के लिए तैयार रहता था। आओ आओ दोस्तों, आज बड़ी टोली आई है, कोई पार्टी है क्या? पार्टी नहीं हीरो भाई, मुसीबत है। मुसीबत? किसे किसे हुई मुसीबत, बताओ जल्दी। हीरो, काला जादूगर दुर्गो जंगल के जादुई पेड़ को काटना चाहता है। हमें उस पेड़ की रक्षा करनी है। तुम्हारी ताकत हमें चाहिए। दुर्गो? उस दुष्ट का नाम भी मत लो मेरे सामने। उसने पिछले साल मेरे दोस्त भालू बादल को अपने जादू से पत्थर बना दिया था। रानो, तुमने मुझसे मदद मांगी, ये मेरे लिए बहुत बड़ी बात है।